हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका फिर से एक बार आपके अपने YouTube चैनल में जिसका नाम है फर्स्ट फ्लाइट स्टडी पॉइंट। मैं हूं राकेश और एक नई सूचना लेके आया हूं उन दोस्तों के लिए जिन्होंने बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड के लिए अप्लाई किया था। तो उनका जो है डाटा जो टाइपिंग है टेस्ट है उसके लिए जो टाइपिंग स्किल टेस्ट होने वाला है उसके लिए डेट डिक्लेयर कर दी गई है। रिटन टेस्ट का रिजल्ट पहले ही डिक्लेयर हो चुका है। तो ये नोटिस जो है वो 27 जनवरी 2020 को जारी किया गया है। अब इसमें बताया गया है कि इसका एग्जाम कब होने वाला है। तो ये देखिए, आगे वीडियो में आपको मैं ये भी बताऊंगा, इस बारे में भी हम चर्चा करेंगे कि क्या ये जो टाइपिंग टेस्ट है इसमें बैक स्पेस रहेगा या नहीं रहेगा, और प्लस हाइलाइटर की जो सुविधा है इसके अंदर वो मिलेगी या नहीं मिलेगी जब अभ्यर्थी टाइपिंग के लिए बैठेंगे। तो इन सभी बातों के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो आगे हम इसको जो नोटिस है ऑफिशियल उसके बारे में हम देख लेते हैं। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम। तो देखिए क्या नोटिस आया है। टाइम क्या है इसका, दिनांक 8/3/2019 के विरुद्ध ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराए हुए तथा बेल्ट्रॉन की परीक्षा सूचना दिनांक 8/11/2019 के अनुसार नवंबर-दिसंबर 2019 में आयोजित दक्षता परीक्षा में सम्मिलित हुए सफल हुए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए द्वितीय चरण की परीक्षा दिनांक 18, 19, 20 फरवरी को आयोजित की गई है। तो ये देखिए, इसमें इंपॉर्टेंट बात बताई गई है कि दिनांक 18, 19, 20 एवं 21 फरवरी को जो है द्वितीय चरण की परीक्षा कंप्यूटर आधारित टाइपिंग परीक्षा इसमें आयोजित की जाएगी। दोस्तों, ये जो कंप्यूटर आधारित परीक्षा होती है, बहुत सारे स्टूडेंट जो है परेशान हैं कि क्या बैकस्पेस का यूज होगा या नहीं होगा, बैकस्पेस का इस्तेमाल इसके अंदर होगा या नहीं होगा, ये एनेबल होगा या डिसेबल होगा। इसके साथ साथ कईयों की क्वेरी ये भी है कि क्या जो है हाइलाइटर वो इस्तेमाल होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों, जहां तक आगे का अनुमान है, इस तरीके के जो टाइपिंग टेस्ट होते हैं उनमें नॉर्मली जो सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किए जाते हैं उनमें बैकस्पेस का यूज नहीं किया जाता, ना ही हाइलाइटर का यूज उसके अंदर किया जाता। अच्छा रहेगा, बेहतर रहेगा आपके लिए, ये बड़ा ही सुनहरा अवसर है। आप अपनी जो प्रैक्टिस आप कर रहे हैं उसको भी बिना जो है बैकस्पेस का यूज किए हुए ट्राई करने की कोशिश करें, और यही आपके लिए अच्छा रहेगा, फायदेमंद भी रहने वाला है। तो आगे हम देखते हैं क्या है टाइपिंग से संबंधित और क्या जानकारी दी गई है। हिंदी एवं अंग्रेजी। दोस्तों, वीडियो का लास्ट तक देखें, कोई इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए, क्योंकि बड़ा ही सुनहरा मौका है आपके लिए ये टेस्ट को क्वालिफाई करने का, और काफी अच्छी पोस्ट है। आप 2 मिनट की अगर गलती कर देते हैं तो आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो लास्ट तक वीडियो को देखें। हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों के टाइपिंग की दक्षता परीक्षा एक ही दिन कंप्यूटर पर ली जाएगी। यानी कि हिंदी की है जिसकी, उसका हिंदी का जो पेपर रहेगा ये टाइपिंग का, और इंग्लिश का उसका इंग्लिश का रहेगा। प्रत्येक जो टाइपिंग टेस्ट है वो 10 मिनट का होगा। 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों का जो टाइपिंग टेस्ट है उनके बीच में 10 मिनट का अंतराल आपको मिलने वाला है। यानी कि एक बार एक टेस्ट होगा, उसके बाद 10 मिनट के बाद दूसरा टेस्ट होने वाला है। तो इंपॉर्टेंट बात है ये भी। हिंदी की जो टाइपिंग टेस्ट है वो रेमिंगटन गेल कीबोर्ड और तथा मंगल फॉन्ट पर ली जाएगी। ये इनके फॉन्ट के टाइप है, और ये कीबोर्ड जो नॉर्मली हम यूज कर रहे हैं ये उसकी बात कर रहे हैं। तो कंफ्यूज ना हो इन चीजों के लिए। आपका काम है सिर्फ आप टाइपिंग की बेस्ट से बेस्ट प्रैक्टिस करें ताकि आपको जो आप जिस टेस्ट को क्वालिफाई कर पाए। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखें, इन्फॉर्मेशन काफी मिलने वाली है आपको इसमें। दक्षता का जो लेवल है वो अंग्रेजी में न्यूनतम 30 वर्ड्स पर मिनट करेक्ट वर्ड्स लिखा गया है। तो आपको इसमें करेक्ट वर्ड 30 वर्ड पर मिनट के अकॉर्डिंग इसमें आपके जज किए जाएंगे इंग्लिश भाषा के अंदर। तो अपने आप आदत डालें कि आप कम से कम 45 या 40 से 45 की आप प्रैक्टिस पे बने। टारगेट आप अपना जो है 40 से 45 तक आप आसानी से अचीव कर सकते हैं। ऐसी बात नहीं है दोस्तों कि आप अचीव नहीं कर सकते हैं इसको, लेकिन आपको लगन से आप फाइनल मौका समझ के आप इसको लगन में से लगे आप इसको करेंगे तो अच्छे से आप अगर ये आप लक्ष्य लेके चलते हैं तो आप इस स्पीड तक आराम से पहुंच सकते हैं। अगर आपकी इतनी स्पीड हो जाती है एक बार, फिर आप अपनी स्पीड को थोड़ा स्लो करें, और उस स्पीड को जो है आप फिर इतनी होने के बाद 35 से 40 के बीच में लेके चले। स्पीड आपने कम कर दी है। अब स्पीड कम करने के बाद आपको करना क्या है, अब आपको अपनी गलतियों पर ध्यान देना है कि आपको करेक्ट वर्ड टाइप करने हैं। दोस्तों, ये सही तरीका होता है अच्छे तरीके से टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई करने का। उसके बाद दिया गया है
उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी दोस्तों, बड़े ही काम के आने वाली चीज है ये। आगे लिखा गया है हिंदी में जो न्यूनतम है वो 25 वर्ड पर मिनट होगा। हिंदी का जो है टाइपिंग थोड़ी सी मुश्किल होती है, इसीलिए इसमें 25 वर्ड पर मिनट की जो लिमिट है वो दी गई है। आगे दिया गया है परीक्षा स्थल जो है वो IONDZ ये सेंटर का नाम है, पाटलिपुत्र पटना में रहेगा और परीक्षा की तिथि और समय एडमिट कार्ड में अंकित रहेगा जब भी एडमिट कार्ड इश्यू किए जाएंगे। जो एडमिट कार्ड है वो कब डाउनलोड होंगे, देखो 11 फरवरी 2020 से आप एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि आपको आगे भी जो है लेटेस्ट जानकारियां आपको मिलने वाली हैं इसी चैनल के माध्यम से। अभ्यर्थी अपने रजिस्ट्रेशन नंबर का प्रयोग करें और आप इसको एडमिट कार्ड को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो जानकारी है ये जो है अभी इश्यू हुई है। आगे इसके अंदर एक लाइन और लिखी गई है, अगर कोई सहायता चाहिए तो आप हेल्पलाइन नंबर से कार्यालय अवधि में संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों नॉर्मली ये जो नंबर हैं ये जो है कभी भी मिलते नहीं हैं, इनसे आप बात मुश्किल से ही कर पाओगे और आप ट्राई कर सकते हैं, अगर मिल जाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो दोस्तों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और कोई भी आपके मन में संशय है, कोई भी आपके मन में डाउट है तो कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम्स। हम उम्मीद करते हैं हमारे चैनल की तरफ से कि आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अब इस टेस्ट को क्वालिफाई करें। सभी को ऑल द बेस्ट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अलविदा।